फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं अल्काफारिन सिरप के बारे में, जिसे अल्कीम कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। अगर इसके कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसमें ब्रोमोहेक्सिडिन हाइड्रोक्लोराइड, टर्बुटालिन सल्फेट और गुआफिनिसिन जैसे दवाओं का मिश्रण होता है। इसका इस्तेमाल फेफड़े व श्वास नली में जमे कफ को बाहर निकालने के लिए किया जाता है। इसके साथ ही यह सर्दी जुकाम में होने वाली समस्याएं जैसे नाक से पानी आना, आंखों से पानी आना, छींक आना ऐसी समस्याओं में राहत देता है, जिससे पेशेंट को सांस लेने में आसानी होती है। ये सिरप आपको ₹93 की एमआरपी भी देखने को मिल जाती है।